بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فيها يفرق كل أمر حكيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر فأستغفره ألا مسترزق فأرزقه ألا مبتل فأعافيه ألا كذا ألا كذا حتى يطلع الفجر أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بندوں پر بے انتہائی غفور ہے اور رحیم ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں اور اپنے بندوں کی کمزوریوں کو درگزر کرتے ہوئے ان پر رحم کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت بندوں کی بخشش کے لیے بہانے تلاش کرتی رہتی ہے. انسان سراپا گناہوں کا پتلا ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ اس کی معمولی معمولی نیکیوں کو بہانہ بنا کر اس کی گناہوں سے بھری زندگی کی تلافی کر دیتے ہیں اور اس کے حق میں جنت کے فیصلے فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی اسی رحم و کرم والی صفات کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے زندگی میں ایسے بہت سارے مواقع عطا فرمائے ہیں کہ جن کے اندر انسان تھوڑی نیکیاں کرتا ہے ثواب زیادہ حاصل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کے انہی الطاف انہی انعامات اور انہی مہربانیوں میں سے ایک ہے رمضان کا مہینہ. رمضان کا مہینہ جس کو اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کا مہینہ بنایا, عبادتوں کا مہینہ بنایا, روزوں کا مہینہ بنایا, جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے رزق کو بڑھا دینے کی فضیلت بشارت سنائی, اس مہینے میں ایک رات اللہ تعالیٰ نے ایسی رکھی کہ اگر کوئی آدمی اس رات میں یا اس رات کے کچھ حصے میں عبادت کر لے تو 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب اس کو ملے گا. اس مہینے میں اگر کوئی آدمی کسی روزے دار کو افطار کرا دے, سحری کرا دے, کھانا کھلا دے, بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کریں گے, جنت میں مہمانی کریں گے اس کی, تو رمضان کا مہینہ سراپا عبادتوں والا نیکیوں والا مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ شیطانوں کو قید کر دیتے ہیں اور نفس کو روزے کے ذریعے سے کنٹرول کرتے ہیں, جس سے آدمیوں کے لیے نیکیاں کرنا بہت آسان ہوتا ہے. رمضان کے مہینے میں ایمان والوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نرم کر دیتے ہیں. غمخاری کا مادہ رمضان کے مہینے میں آدمی میں بڑھ جاتا ہے. صدقہ خیرات انسان کثرت سے کرتا ہے. تو یہ سب چیزیں ملا کر رمضان کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی بے انتہا رحمتوں والا مہینہ ہے. اس مہینے کے اہتمام کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 مہینے پہلے سے ہی تیاری کرتے تھے. جب رجب کے مہینے کا چاند نظر آتا تو اللہ کے نبی رجب کے مہینے کا چاند دیکھتے اور یہ دعا پڑھتے, اللہم بارک لنا فیما رجب و شعبان و بلغنا الى رمضان,
ऐ अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकत दीजिए और हमें रमज़ान तक पहुंचा दीजिए। गोया दो महीने पहले से आप रमज़ान के महीने की खुशी मनाते तैयारी करते। हकीकत में इस्तक़बाल रमज़ान इसी को ही कहा जा सकता है। शाबान का महीना आता तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि अल्लाह के नबी शाबान के महीने में मुसलसल इतने रोज़े रखते कि फिर उन रोज़ों को रमज़ान के महीने से मिला देते। यानी अल्लाह के नबी शाबान के महीने में मुकम्मल रोज़े रखते रमज़ान के महीने की तैयारी में। सहाबा भी, उन्होंने जब देखा सहाबा ने कि अपने नबी की इत्तबा में हमको भी रोज़े रखना चाहिए तो सहाबा भी रोज़े रखने लगे शाबान के महीने में, तो अल्लाह के नबी ने उन्हें रोक दिया। अल्लाह के नबी ने कहा कि तुम मत रखो रोज़े। उसकी वजह आपने ये बताई कि अगर शाबान के महीने में रोज़े रखोगे, कमज़ोर हो जाओगे, तो फिर रमज़ान के महीने के रोज़ों में मुश्किल पेश आएगी, क्योंकि शाबान के महीने नफिल हैं, रमज़ान के महीने फ़र्ज़ हैं। और रमज़ान के एक महीने के रोज़े जो अल्लाह ने फ़र्ज़ करे, एक एक दिन के रोज़े की इतनी बड़ी अहमियत है कि अगर किसी आदमी का रमज़ान का एक रोज़ा छूट जाए और वो उसके बदले में सारी ज़िंदगी रोज़े रखे, तब भी सारी ज़िंदगी के रोज़े रमज़ान के एक दिन के रोज़े की बराबरी नहीं कर सकते। फिर सहाबा इकराम को ख़याल आया दिलों के अंदर कि हम रोज़े रखेंगे तो कमज़ोर हो जाएंगे, लेकिन नबी तो रोज़े रखते हैं। हर किसी के दिल में ख़याल आता है क्या नबी कमज़ोर नहीं होंगे। तो फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे जन्नत के 40 मर्दों की ताकत दी है और जन्नत के एक मर्द की ताकत दुनिया के 40 मर्दों के बराबर होगी, तो मैं रोज़े रखने से कमज़ोर नहीं होता। तो यहाँ से इतनी चीज़ तो समझ में आ गई कि अल्लाह के नबी रमज़ान के महीने का बड़ा एहतमाम करते थे। इसी एहतमाम के लिए, रमज़ान की तैयारी के लिए अल्लाह ताला ने रमज़ान से 15 दिन पहले एक रात रखी जिसे शब बरात कहते हैं। और ये रात दरअसल रमज़ान की तैयारी के लिए अल्लाह ताला ने दी है। अल्लाह के नबी की हदीस है कि शाबान के महीने की पहली तारीख से 27 तारीख तक रोज़े रख सकते हो। उन्हीं में से शाबान की 15 तारीख का भी रोज़ा है जिसे शब बरात का रोज़ा कहा जाता है, लेकिन शाबान के महीने की 28 और 29 तारीख को रोज़ा रखने से अल्लाह के नबी ने मना फरमाया, क्योंकि अगर 29 तारीख को रमज़ान का चांद नज़र आ जाए और आदमी दो दिन पहले रोज़ा ना रखे, खाता रहे पीता रहे, तो सेहत में बशाशत होगी और रमज़ान का रोज़ा रखने में, तरावीह पढ़ने में उसको कोई काहली और सुस्ती महसूस नहीं होगी। वैसे भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने में 3 दिन के रोज़े रखते थे जिसे अय्याम 20 के रोज़े कहे जाते हैं। चांद की 13, 14, 15 तारीखों का रोज़ा जिसे अय्याम 20 का रोज़ा कहते हैं। तो शाबान के महीने के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया इदा कानत लैलतुन निस्फ मिन शाबान। ऐ लोगों, जब शाबान के महीने की आधी रात हो, यानी 15वीं शाबान, 14 शाबान का दिन और रात में 15वीं शाबान, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब ऐसा हो तो रात में इबादत करो, उसके दूसरे दिन रोज़ा रखो। फ़ुमु लैलहा वसूमु नहारहा, दिन में रोज़ा रखो, रात में इबादत करो। और उस रात के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये रात ऐसी बाबरकत रात है, ऐसी मुबारक रात है कि अल्लाह तबारक व तआला मगरिब की नमाज जैसा ही सूरज गुरूब होता है आसमान दुनिया पर तशरीफ़ लाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर तशरीफ़ लाते हैं और जब तक फजर की नमाज का वक्त नहीं हो जाता,
उस वक्त तक एक फरिश्ता बार बार आसमान से ऐलान करते रहता है कि जो गुनाहों से तौबा करने वाला है वो गुनाहों से तौबा कर ले, अल्लाह उसके तौबा उसके गुनाहों को माफ़ कर देंगे, अल्लाह उसकी तौबा को कबूल कर लेंगे। जो रोज़ी रोटी को तलब करने वाला है वो रोज़ी रोटी तलब कर ले, अल्लाह ताला उसे रोज़ी रोटी अता करेंगे। हल मिन मुबतलन फ़ुआफी ही, अगर कोई आदमी किसी मुसीबत में किसी परेशानी में गिरफ्तार है वो अल्लाह तबारक व ताला से दुआ मांग ले, अल्लाह ताला उसकी मुसीबत को दूर कर देंगे। ये रात भर फरिश्ता मुसलसल ऐलान करते रहता है, हत्ता यतलअल फजर, यहाँ तक के फजर तुलू हो जाती। शबे बरात की रात के सिलसिले में ये रिवायत, वैसे हदीसों के अंदर 10 से ज़्यादा हदीसें ऐसी हैं जिसके अंदर शबे बरात की फजीलत को बयान किया गया, लेकिन वो हदीसें ज़ईफ़ है, कमज़ोर है। उलमा ने लिखा है कि इसके बावजूद इन अहादीस से शबे बरात की अहमियत और फजीलत फिर भी समझ में आती। एक आयत है, फीहा यफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अमरम मिन इंदिना, कि अल्लाह ताला इस रात के अंदर फैसले फरमाते हैं। बाद हदीसों से भी ये बात समझ में आती है कि इस रात में लोगों के रोज़ी रोटी के फैसले होते हैं, इस रात में लोगों की ज़िंदगी और मौत के फैसले होते हैं। यही वो रात है कि जिसके अंदर आदमी अपनी शादी की तैयारी करता है और उसके हिस्से का कफन मार्केट में आ चुका होता है। यही वो रात है जिसके अंदर लोगों के पैदा होने के फैसले होते हैं कि किसके घर कौन बच्चा पैदा होगा, कौन बच्ची पैदा होगी, किसके घर से अगले साल शबे बरात से पहले पहले तक कौन कौन मरेंगे। इस रात को फैसले वाली रात कहा गया। बाज़ उलमा ने फीहा यफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम को शबे कदर की रात कहा और बाज़ उलमा ने शबे बरात की रात कहा, लेकिन अहादीस के मज़मून से इतनी बात तो तय है कि शबे बरात की अपनी अहमियत है। शबे बरात जागने की रात नहीं है, इबादत करने की रात है शबे बरात। और ये इबादत दरअसल रमज़ान की तैयारी के लिए, इंसान इस रात के अंदर तौबा कर कर गुनाहों से बख्शिश चाह कर पाक हो जाए, साफ हो जाए। इस रात में इंसान इबादतें कर कर रात में इबादतों का आदि हो जाए ताकि रमज़ान में तरावी पढ़ने में मुश्किल ना हो, रमज़ान में तहज्जुद पढ़ने में मुश्किल ना हो, गुनाहों से पाक हो जाए तो रमज़ान में गुनाहों की नहुसतें इंसान का पीछा ना करे। तो ये बरकतों वाली रात, इसे शबे बरात कहा जाता है। बरात के माने हैं जहन्नम की आग से आज़ाद होने को। शबे बरात का मतलब ये वो रात है जिस दिन अल्लाह ताला लोगों को जहन्नम की आग से आज़ाद फरमाते हैं। एक हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो रात है कि जिस रात में अल्लाह तबारक व ताला कबीले कल्ब के बकरियों के बालों के बराबर लोगों को माफ़ करते हैं। अल्लाह के नबी के ज़माने के अंदर एक ख़ानदान था जिसका नाम कबीले कल्ब था और जानवरों का शौकीन ख़ानदान था। वो उस ख़ानदान के हर हर आदमी के पास बहुत से जानवर होते थे। उस ज़माने की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी लोगों के जानवर होते थे, घोड़े पालना, ऊँटों को पालना, बकरियों को पालना, गाय बैल बहुत कम होते थे लेकिन बकरियां ज़्यादा होते थे, ऊँट ज़्यादा होते थे, घोड़े ज़्यादा होते थे। तो कबील वैसे हर ख़ानदान के अंदर हर आदमी के अंदर शौक़ था इन चीज़ों को पालने का और वही उस ज़माने की प्रॉपर्टी समझी जाती थी। वही जानवर सफ़र में काम आते थे, घोड़ों पर सफ़र हो, घोड़े जंगों में इस्तेमाल होते थे, ऊँट सफ़र में इस्तेमाल करते थे, ऊँटों पर सवारियाँ होती थी, तिजारत का जो सामान है वो लोडिंग अनलोडिंग के लिए ऊँटों का ही इस्तेमाल होता था, ट्रांसपोर्टिंग के लिए ऊँटों का इस्तेमाल होता था। और सफ़र में बकरियों को भी साथ में रखते, भूख लगती तो बकरी का ही दूध पी लेते, वही उनकी ग़िज़ा थी। और
ज्यादा तकाजा हो गया तो उन्हीं में से एक बकरी को जुबह करते, उसी का गोश्त भून कर खा लेते। लेकिन कबीले बनू कल्ब जो था, कबीले कल्ब, उस कबीले के अंदर, उस खानदान के अंदर जानवर बहुत ज्यादा थे, हजारों नहीं बल्कि हजारों की तादाद में। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हमारे इस जमाने का जो सबसे बड़ा खानदान है, जो सबसे ज्यादा जानवरों को पालता है, अल्लाह ताला शबे बरात की रात में इनके जानवरों के जिस्मों के ऊपर जो बाल है, उन बालों के बराबर अल्लाह तबारक व तआला लोगों को जहन्नम की आग से आजाद फरमाते हैं, गुनाहों को माफ करते हैं। तो ये शबे बरात वाली रात है, बरात यानी जहन्नम से बरी होने की रात, जहन्नम से आजाद होने की रात। फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इसके बावजूद कुछ लोग हैं जो ऐसी गलतियां करते हैं, अगर वो तौबा ना करे तो इस रात अल्लाह ताला उनको भी नहीं माफ करते। अल्लाह के नबी ने 5-7 ऐसे गुनाहों को जिक्र फरमाया जिसके करने वालों की इस रात में मग़फ़िरत नहीं होती। एक जगह पर फरमाया मुशरिक को अल्लाह ताला इस रात में माफ नहीं करते, शिर्क करने वाले को। शिर्क का मतलब जो मर्तबा अल्लाह का है, जो दर्जा अल्लाह का है, वो दर्जा बंदों को दे देना शिर्क है। अल्लाह ताला की जो हैसियत है, उस हैसियत का ट्रांसफॉर्मेशन कर देना, ये शिर्क कहलाता है। अल्लाह ताला का जो मर्तबा है उसको नहीं मानना, ये कुफ्र है, नहीं मानने वाला काफिर। और अल्लाह ताला का जो मर्तबा है वो दूसरों को दे देना, ये शिर्क है। ये इबादत अल्लाह की होगी, गैर की इबादत करना शिर्क है। सजदा अल्लाह के लिए होगा, गैरों के लिए सजदा करना शिर्क है। मदद अल्लाह से मांगना है, गैरों से मदद मांगना शिर्क है। किसी चीज़ के नफ़ा और नुकसान, किसी चीज़ में नफ़ा और नुकसान की तासीर पैदा करने दें, ये अल्लाह ताला की शान है। इसीलिए ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ला नाफिया वला ज़ार्रा इल्लल्लाह भी है। नुकसान पहुंचाने वाली ज़ात, नफ़ा पहुंचाने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात। अब ये मर्तबा अल्लाह से लेकर किसी और को दे देना और उसके बारे में ये ख्याल रखना कि मुझे ये नुकसान कर देगा या ये मुझे ये फ़ायदा पहुंचा देगा, ये भी शिर्क है। बीमारी और सेहत देने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। वो अल्लाह ताला से लेकर किसी और को वो मर्तबा दे देना या किसी के बारे में ये ख्याल करना कि ये भी बीमारी देते हैं, ये भी शिफा देते हैं, शिर्क है। जिंदगी और मौत देने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है। उस ख्याल को अल्लाह से हटाकर किसी और से जोड़ देना, ये भी शिर्क है। उलमा ने शिर्क की 4 किस्में लिखी, शिर्क खफी, शिर्क अख्फा, शिर्क खफीयुल खफी, शिर्क खफीयुल अख्फा। मामूली मामूली सा भी ध्यान चला जाना शिर्क में शामिल होता है। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि अगर किसी आदमी के घर में शादी हो या बीमार हो कोई या कोई और ज़रूरत हो, अब शादी के सिलसिले में, बीमारी के इलाज के सिलसिले में या उस ज़रूरत को दूर करने के सिलसिले में आदमी का जहन अल्लाह की तरफ जाना चाहिए, लेकिन अगर आदमी का जहन पैसों की तरफ चला गया, घर में पैसे नहीं है शादी कैसे होगी, घर में पैसे नहीं है इलाज कैसा होगा, घर में पैसे नहीं है ये ज़रूरत पूरी कैसे होगी, उलमा ने इसको भी शिर्क कहा। हालांकि उसने किसी के सामने अपनी पेशानी नहीं टेकी, उसने अल्लाह के मुकाबले में किसी को शरीक भी नहीं ठहराया, बस दिल ही दिल में ख्यालात पक रहे हैं कि पैसे नहीं है तो इलाज कैसे होगा, पैसे नहीं है तो शादी कैसे होगी, पैसे नहीं है तो ये कैसा होगा। उलमा ने इसको भी शिर्क खफी लिखा है, ऐसा शिर्क है ये जो छुपा हुआ है, छोटा है बिल्कुल। इसीलिए अल्लाह के नबी ने शिर्क से बचाने के लिए आपने फरमाया था कि चप्पल की पट्टी भी टूट जाए तो अल्लाह से मांगो, ऐ अल्लाह मेरी चप्पल की पट्टी टूट गई, आप इसके जुड़ने का इंतज़ाम कर दीजिए। हालांकि चप्पल की पट्टी का इलाज मोची के पास है, अगर आप अल्लाह से दुआ करेंगे तो डेफिनेटली ये कंफर्म है कि कोई आसमान से फरिश्ता आएगा नहीं सुबह लेकर और आपकी चप्पल सीकर नहीं जाएगा, ये तो तय है। ये आप कोई पैगंबर तो है नहीं,
लेकिन फिर भी नबी ने कहा कि चप्पल की पट्टी भी अगर टूट जाए तो अल्लाह से मांगो, क्योंकि छोटी से छोटी घटिया से घटिया चीज में आप अल्लाह से मांगने के आदि बन गए तो बड़ी बड़ी चीजों में आप अल्लाह से ही मांगेंगे। ये असल इंसान के ख्यालात को शिर्क की गंदगियों से बचाने के लिए अल्लाह के नबी ने इतनी बारीक बात इरशाद फरमाई। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शबे बरात की रात में अल्लाह ताला मुशरिक को नहीं माफ करते, इसी तरीके से सूद खाने वालों को भी माफ नहीं करते, क्योंकि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने सूद के जुर्म को बयान किया। सूद इतना बड़ा जुर्म है कि सूद खाने वाले के बारे में अल्लाह ने फरमाया फअज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूली, सूद खाने वाला अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने वाला है। जंग दोस्तों से तो नहीं होती, दुश्मनों से जंग होती। तो जो आदमी सूद खाने वाला है वो अल्लाह और उसके रसूल का दुश्मन है। तो ये रात दोस्तों के फायदे के लिए है, दुश्मनों के फायदों के लिए नहीं। इसीलिए सूद से बचना चाहिए, रिश्वत से भी बचना चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया अर्राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, रिश्वत देने वाला रिश्वत लेने वाला दोनों जहन्नम में जाएंगे। तो जब तक आदमी रिश्वत से तौबा नहीं करेगा उस वक्त तक इस रात से फायदा नहीं उठा सकता। दिल के अंदर कीना किसी के बारे में नहीं रखना। दिलों में दुश्मनियों को पालने की आदत बाज लोगों में होती है, मुशाकिन, दूसरों के बारे में दुश्मनी के जज्बात, दूसरों के बारे में नफरतों के जज्बात, दूसरों के बारे में नुकसान उनको पहुंचाने के जज्बात। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला मुशाहिन की भी मग़फ़िरत नहीं करते, दिलों में कीना रखने वाले, दुश्मनी रखने वाले। और यकीन मानिए कि जो लोग दूसरों के बारे में दिलों में कीना रखते हैं ना, आपके कीना रखने से क्या उसका कोई नुकसान होगा? आपके कीना तो बहुत छोटी बात है, उसके आगे आपका किसी के बारे में साजिश करने से भी सामने वाले का नुकसान नहीं होता। क्योंकि अल्लाह के नबी ने एक मरतबा सय्यदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया ऐ मेरे बेटे, अगर सारी दुनिया इस बात पर जमा हो जाए कि वो तुम्हें नुकसान पहुंचाए और अल्लाह तुम्हें फायदा पहुंचाना चाहे तो सारी दुनिया मिलकर तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती, और अगर सारी दुनिया तुम्हें फायदा पहुंचाना चाहे और अल्लाह तुम्हारा नुकसान करना चाहे तो सारी दुनिया मिलकर तुम्हारा फायदा नहीं कर सकती। तो आप किसी के बारे में साजिश करेंगे, प्लानिंग करेंगे, स्केच डालेंगे, अपने दिमाग में चलाते रहेंगे तो इससे आपका नुकसान होने वाला है, सामने वाले का कोई नुकसान नहीं होने वाला। हाँ, अगर अल्लाह ताला ने उसका नुकसान आपके हाथों में लिख दिया है, क्योंकि भाई जिंदगी तो एक जंग के मानी है, जिंदगी एक जुआ है, कभी इधर कभी उधर, कभी हमारी कामयाबी कभी सामने वाले की कामयाबी। अब हर इंसान की जिंदगी में कुछ कामयाबियां हैं कुछ नाकामियां हैं। अगर अल्लाह ताला ने किसी के हिस्से की नाकामी आपके हाथ पर लिख दी उसे वो भी नहीं बचा सकता, मगर आप किसी की बर्बादी का जरिया बन गए, इसका गुनाह आपके सर पर है, इसको आपको भुगतना पड़ेगा। लेकिन ये जो दिलों के अंदर कीना रखना, किसी के बारे में दुश्मनी को पाल कर रखना, कुछ फायदा नहीं है इसका। किसी अकलमंद ने बड़ी अच्छी बात बताई कि इंसान जो वक्त गुस्से की हालत में गुजारता है या जो वक्त इंसान अपने दिल में दूसरों के बारे में दुश्मनी के जज्बात को लेकर गुजारता है वो वक्त उसकी जिंदगी का वक्त नहीं है। गोया उसने अपने हाथों से अपने जिंदगी के उस वक्त को बर्बाद कर लिया। एक सहाबी अल्लाह के नबी बैठे हुए थे सहाबाई किराम के साथ में, सामने से गुजरे। अल्लाह के नबी ने कहा कि जिस आदमी को दुनिया में जन्नती को देखना हो वो जो आदमी जा रहा है उसको देख लो। तो सहाबा में जो सहाबा बैठे हुए थे, एक सहाबी के दिल में ये ख्याल आया कि भाई कितना अजीम इंसान है कि अल्लाह के नबी ने दुनिया में उसके जन्नती होने की बशारत दे दी। अब इनके दिल के अंदर ख्याल आया कि मैं जाऊं उनके पास और उनसे पूछूं कि भाई तुम कौन सा अच्छा काम करते हो जिससे तुमको दुनिया में जन्नत का सर्टिफिकेट मिल गया। नबी जिसके बारे में कह दे कि ये जन्नती है, अब उसके जन्नती होने में किसको शक हो सकता है। चुनाचे एक सहाबी उनके पीछे पीछे गए, उनके घर तक गए।
और कहा कि मैं मुसाफिर हूँ, 3 दिन आपके पास रहना चाहता हूँ। उन्होंने कहा मोस्ट वेलकम, आइए, बहुत खुशी की बात है। क्योंकि सहाबा इकराम घरों में खाने के लिए कुछ नहीं होता था, फिर भी मेहमानों को खुशी से वेलकम करते थे और जो कुछ होता था मेहमानों के लिए लुटा देते थे। कैसे कैसे किस्से सहाबा इकराम के मेहमान नवाजियों के हदीस की किताबों में, अल्लाह ताला को उनकी अदाएं कैसी पसंद आई। फिर अल्लाह ताला ने कुरान में सहाबा इकराम की तारीफ फरमाई, युसिरूना अला अनफुसिहिम वलव काना बिहिम खसासा, खुद की जान खतरे में डालकर, बीवी बच्चों की जान खतरे में डालकर। एक आदमी का खाना है, मेहमान आ गया, चराग बुझा के बहाने से मेहमान को खिला रहे हैं और मेहमान के सामने अपना खाली हाथ उठा उठा कर मुँह पर लेकर जाते हैं और अपना मुँह चलाते हैं ताकि मेहमान ये समझे कि मैं भी खा रहा हूँ, मेज़बान भी खा रहा है। अब ये अंदाज सहाबा इकराम का अल्लाह को इतना पसंद आता है कि अल्लाह ताला कयामत तक के लिए इस वाक़े को कुरान में बयान कर देते हैं। उनकी एक एक अदा अल्लाह को पसंद, सहाबा इकराम। तो अब ये सहाबी गए, 3 दिन मेहमान रहे। असल में मकसद ये था कि देखना ये है कि ये करता क्या है जिससे इसको दुनिया में जन्नत की बशारत मिल गई। 3 दिन उनके पास में थे, वो आदमी 3 दिन ना तहज्जुद पढ़ता और ना कोई बड़ा मालदार है कि अपने घर के सामने लंगर लगाता हो, गरीबों को खिलाता हो। गरीब शरीफ आदमी था वो। मेहमान 3 दिन तक साथ में रहे। 3 दिन के बाद मेहमान ने मेज़बान को बिठा कर कहा कि भाई देखो, बात दरअसल ऐसी है कि मैं आपके पास जो आया ना, तो एक रास पकड़ने के लिए आया था मैं आपके पास। हम लोग एक दफ़ा अल्लाह के नबी के पास बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी ने आपके बारे में कहा था कि जिसको दुनिया में जन्नती को देखना हो इसको देख लो। तो मेरे दिल के अंदर ये ख्याल हुआ कि मैं 3 दिन आपके घर में रहकर मेहमान बनकर देखूं कि आप कौन सा अमल करते हैं जिससे आपको दुनिया में अल्लाह के नबी की ज़बान से जन्नती होने की बशारत मिल गई। मगर मैंने देखा कि आप तहज्जुद भी नहीं पढ़ते, आप गरीब शरीफ आदमी हो, कोई लंगर भी नहीं चलता आपके घर के सामने के फ़कीर आते हो, खाते हो, जाते हो। अब ज़रा आप ही मुझे बता दीजिए कि आपकी ज़िंदगी में वो कौन सा अमल है जिसकी बुनियाद पर आपके जन्नती होने की बशारत मिल गई। तो उन्होंने बहुत देर तक सोचा, दिमाग से ज़ोर डाला, फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि यार मुझे भी नहीं याद आता कि मैं कोई अच्छा कोई ख़ास अमल करता हूँ। मैं आम मुसलमानों की तरह 5 वक्ता नमाज़ें पढ़ लेता हूँ, जिक्र अज़कार हो जाता है, बीवी बच्चों के हुकूक़ अदा करता हूँ, किसी को तकलीफ़ नहीं देता। फिर थोड़ी देर के बाद उनको याद आया कि एक चीज़ ज़रूर है मेरे अंदर, शायद उसी बुनियाद पर मुझे दुनिया में जन्नती होने की बशारत मिली। पूछा कि क्या है, जल्दी से बोलो। उन्होंने कहा कि मैं अपने दिल में अपने किसी मुसलमान भाई के बारे में कीना या दुश्मनी के जज्बात नहीं रखता। मेरा दिल हर ईमान वाले के बारे में बिल्कुल साफ है, पाक है। अब वो तो सहाबी आए थे, वो गए अल्लाह के नबी के पास और जाकर अल्लाह के नबी के सामने ये वाकया बयान किया तो अल्लाह के नबी ने कहा हाँ, इसी बुनियाद पर वो दुनिया में जन्नती है कि वो अपने दिल को दूसरों के बारे में साफ रखता है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो लोग दूसरों के बारे में दिलों में दुश्मनी के जज्बात रखते हैं, अल्लाह ताला उनको शबे बारात में माफ़ नहीं करते। इसीलिए अगर हमारे दिलों में किसी के बारे में जज्बात हो तो अभी दिल को हल्का कर लेना चाहिए, 2 दिन बाकी है अभी उस रात के आने के लिए। वैसे अल्लाह वालों की आदतें होती थी, रोज़ाना सुबह जब नींद से बेदार होते 2 दुआएं करते थे वो। पहली दुआ होती थी कि ऐ अल्लाह मेरे दिल को तकब्बुर से और हसद से पाक कर दीजिए आप, यानी मेरे दिल में किसी के बारे में हसद ना हो, जलन ना हो और मेरे दिल के अंदर बड़ाई ना हो। बड़ाई असल अल्लाह के वास्ते, मैं ऐसा मैं वैसा होता ना। और दूसरी दुआ ये होती थी कि ऐ अल्लाह मेरे दिल को किसी भी ईमान वाले के बारे में कीने से, दुश्मनी के जज्बात से, नफरत के जज्बात से पाक फरमा दीजिए। सुबह जैसा ही नींद से बेदार होते, दुआ पढ़ने के बाद अपने दिल की तरफ मुतवज्जे होकर पहला काम ये करते थे वो लोग। और दूसरा काम क्या होता था इन 2 दुआओं के बाद,
ये होता था कि ऐ अल्लाह आज रूए ज़मीन के ऊपर जितने लोग सुबह करेंगे या नींद से बेदार होंगे उन सारे लोगों में सबसे ज़्यादा पापी, सबसे बड़ा गुनहगार और सबसे ज़्यादा गंदा मैं ही हूँ। वो अपने आप को सबसे बड़ा गुनहगार समझते थे, गंदा समझते थे, पापी समझते थे। जब इंसान अपने आप को गंदा समझेगा, पापी समझेगा, गुनहगार समझेगा तो फिर दूसरों के बारे में या दूसरों के छोटे होने के बारे में उसके दिल में ख्याल आ ही नहीं सकता। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शबे बारात की रात अल्लाह ताला माँ बाप की नाफरमानी वाले करने वाले को भी नहीं माफ़ करेंगे। टखनों से नीचे पैजमा रखने वालों को भी अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेंगे। शराबी को अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेंगे, शराब पीने वालों को, जिना करने वालों को नहीं माफ़ करेंगे। तो ये कुछ बुराइयाँ ऐसी है जिन बुराइयों का छोड़ना जन्नत हासिल करने के लिए ज़रूरी है। और इंसान कब मरेगा, कब मौत आकर इंसान को दबोच लेगी, किसी को नहीं पता। इसलिए ज़िंदगी का एक एक लम्हा कीमती जानकर इंसानों को ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। शबे बारात के आने से पहले पहले इन गुनाहों से तौबा कर लेना चाहिए, वरना शबे बारात में जाग कर इबादत कर कर दुआएं कर कर कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप शबे बारात के दिन भी सच्चे दिल से इन गुनाहों से अगर तौबा कर लेंगे तो अल्लाह ताला उस वक्त भी आपको माफ़ कर देंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि पांच रातें ऐसी हैं जिन रातों में अल्लाह तबारक व ताला इंसानों को माफ़ करते हैं, तौबा कबूल करते हैं। उनमें से एक रात शबे बारात की रात है। जुमा की रातें भी हैं, आज जुमा है, कल जो रात गुजरी है जिसे जुमेरात की रात हम कहते हैं, दरअसल वो आने वाले दिन से पहले की रात उस दिन की रात होती है। कल की रात शबे जुमा थी, वो रात भी बड़ी फजीलत वाली, इबादतों वाली। अल्लाह वालों का मामूल होता था वो शबे जुमा के अंदर, जुमा से पहले की रात के अंदर कसरत से इबादतें करते थे। ईदों वाली जो रातें होती है, रमज़ान की ईद से पहले की रात, बकरा ईद से पहले की रात, और यौम अरफा की जो रात होती है, यौम अरफा की बड़ी फजीलत है, उसकी रात की भी बड़ी फजीलत। ये पांच रातें वो रातें हैं जिन रातों के अंदर इबादतें करने वाला महरूम नहीं होता। लेकिन अफसोस के मुसलमानों ने अपनी बदामालियों के नतीजे में शबे बारात को वाहियात में तब्दील कर दिया लोगों ने, और अलग अलग चीज़ें, गलत गलत ख्यालात अपनी जानिब से लोगों ने शबे बारात का उसको हिस्सा बना दिया। एक तो शबे बारात के दिन जो सबसे बड़ा गुनाह बिदअत अंजाम दी जाती है सुन्नत के नाम पर इबादत समझकर, वो है बड़े लोगों की ईद। शबे बारात के दिन बड़े लोगों की ईद मनाते हैं लोग, उस दिन हलवे बनाए जाते हैं, बघारा खाना, दाल चा, मटन का सालन। गरीब से गरीब आदमी, पता नहीं आज लोगों में ये चीज़ होती होगी या नहीं होती होगी, लेकिन मैं अपने बचपन की बात कह रहा हूँ, मेरे अपने बचपन में। अब कौन से बूढ़े हो गए हम, बचपन का मतलब आज से 15-20 साल पुराने ज़माने की बात है। मैं अपने बचपन में अपने मोहल्ले में एक साहब को देखता था, वो रक्षा चलाते थे। साल भर बकरे का गोश्त उनके घर में भी नहीं आता, लेकिन शबे बारात के दिन मैंने एक दफ़ा अपनी आंखों से देखा, क्योंकि हम भी लेने के लिए गए थे, 10 रुपए का 100 ग्राम बकरे का गोश्त उन्होंने खरीदा। बाज़ाब्ता एहतमाम होता था गरीबों के घरों में भी, अब भी होता है जहां जहालतें हैं। वो बकरे का गोश्त लेकर जाएंगे, बघारा खाना दालचे के साथ सूखा गोश्त बनाएंगे, चोंगे बनेंगे, चोंगे घोड़े। वैसे तो अल्लाह ताला की कायनात में वो घोड़ा है एक जानवर जिसे हार्स कहते हैं। लोग आटे के घोड़े बनाएंगे, खीर बनाकर ये घोड़ों को उसमें दौड़ाएंगे, और शबे बारात के दिन मगरिब की नमाज के बाद, बल्कि मगरिब की नमाज से बिल्कुल थोड़ा सा पहले वो खाना रख दिया जाएगा, अगर बस्तियाँ या ऊद जला दिया जाएगा, और ये ख्याल करेंगे कि मुर्दों
बड़े लोगों की ईद है ना वो, यानी जो लोग दुनिया से जा चुके वो मुर्दे आएंगे खाकर जाएंगे, और इतना सफाई से खाएंगे कि सारे घर के मुर्दे खाकर जाने के बावजूद एक दाना या एक बोटी भी कम नहीं होगी। और अगर मुर्दे को सेंधी मारने की आदत थी लुट्टी रखेंगे वहां पर, चप्पी मारने की आदत थी वहां पर छोटी सी चप्पी भी आएगी, पाकिट भी आएगी। सिगरेट पीने की आदत थी सिगरेट भी रखेंगे वहां पर, बीड़ी पीने की आदत थी बीड़ी भी रखेंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, मुसलमानों का ये तर्ज अमल, शर्म आनी चाहिए ऐसे मुसलमानों को। ये दीन है, कौन सा दीन है ये? ये वो दीन तो नहीं जो दीन नबी ने दिया था, ये तुम्हारा अपना बनाया हुआ दीन है ये। किस दर्जे परले दर्जे की जिहालत का मुजाहरा है बताइए आप। जो आदमी मर चुका क्या उसकी रूह आ सकती है? अगर रूहों का आना इतना ही कंफर्म होता तो आज वो छटा खाना खाने के लिए क्यों आते? उनकी बेटी की शादी में आ जाते फंक्शन हॉल, या उनके बेटे का अगर जनाजा हो जाए, बीवी का जनाजा हो जाए, उसमें आकर जाते हो। मरने वाले को अपने किए के आमाल भुगतने से वहां फुर्सत नहीं, और ये जिंदा लोग उनके नाम पर ये सारे वाहियात कर रहे हैं। जबकि अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी में एक रात आप शबे बारात में कब्रिस्तान भी गए थे फातिहा पढ़ने के लिए, दरूद पहुंचाने के लिए, इसाले सवाब के लिए। यहां से कम अज कम ये तो समझ में आना चाहिए कि अगर मुर्दे हमारे घर आते हैं शबे बारात को, तो मुर्दों को सवाब पहुंचाने के लिए हमारे नबी कब्रिस्तान क्यों गए थे? अच्छा, ये भी एक गड़बड़ है। अल्लाह के नबी अपनी जिंदगी में एक मर्तबा कब्रिस्तान गए, और हम लोग हर साल कब्रिस्तान जाते हैं। आप जाइए शहरों को, शबे बारात के दिन बाजाबता कब्रिस्तानों में लाइटों का इंतजाम, क्यों? क्योंकि अब आएंगे मुसलमान फातिहा पहुंचाने के लिए, दुरूद पहुंचाने के लिए। और बाज इलाकों के अंदर कब्रिस्तान के बाहर चाय का इंतजाम, पानी का इंतजाम, आएंगे तो उनकी मेहमान नवाजी होगी। ये सब वाहियात है। उलमा ने कहा कि अल्लाह के नबी ने 63 साल की जिंदगी में एक साल कब्रिस्तान शबे बारात में गए थे, तुम भी अपनी जिंदगी में सिर्फ किसी एक साल जाओ बस खत्म। बकिया मुर्दों को सवाब पहुंचाने के लिए कब्रिस्तान जाना जरूरी नहीं है। आप दुनिया के जिस कोने में बैठे हुए हैं, कुछ पढ़कर हाथ उठाकर दुआ कर दो, या नियत कर लो कि अल्लाह ने मैंने जो कुछ पढ़ा है इसका सवाब मेरे फुला मुर्दे को, मेरे खानदान के फुला मरहूम को अल्लाह सवाब पहुंचा देंगे। वरना अल्लाह ताला उन मुर्दों के खानदान वालों को भी सवाब पहुंचा देते हैं जिन लोगों के पैर नहीं है चलकर कब्रिस्तान जाने के लिए, जिन लोगों के मुंह में जबान नहीं है, अल्लाह ताला उनके खानदान के मुर्दों की भी मगफरत करते हैं। वो दिल ही दिल में सोचता है ऐ अल्लाह मुझे जबान नहीं, अगर जबान होती मैं पूरी कुरान पढ़ता और मेरे मुर्दे के नाम पर बख्शता। बस वो नियत करता है, उसको जबान नहीं है, वो गूंगा है, बोल नहीं सकता, अल्लाह ताला पूरी कुरान का सवाब उसके खानदान के मुर्दों को पहुंचा दे। एक लंगड़ा लूला आदमी, दो पैरों से माजूर आदमी नियत करता है ऐ अल्लाह अगर मुझे पैर होते मैं कब्रिस्तान जाकर मेरे खानदान के मुर्दों के लिए मगफरत की दुआ करता, ये नियत ही करता है, अल्लाह ताला इसकी नियत के बकदर उसके खानदान के मुर्दों की मगफरत फरमा देते। इस्लाम ये है। और तुमने इस्लाम को क्या बना दिया? वाहियात का अड्डा बना दिया। ये रात अल्लाह के नबी ने फरमाया इबादत की रात है, और उलमा ने लिखा कि इस रात में इज्तमाई इबादत करना नहीं है, जमा होकर इबादत करना नहीं है, ये रात इंडिविजुअली इबादत करने की रात, ये रात इंफरादी इबादतें करने की रात। इसीलिए सहाबा इस रात में इंफरादी इबादतें करते, अपने अपने घरों में जाकर इबादतें करते। लेकिन हमने क्या किया? इस रात को जगने की रात, बयान की रात, लिहाजा बाद मस्जिदों में पकवान का भी इंतजाम होगा, खाने का भी इंतजाम, उसमें 2 घंटे बर्बाद करेंगे। बाद मस्जिदों के अंदर चाय का इंतजाम, उसमें 1/2 घंटा बर्बाद करेंगे पीने पिलाने में, बनाने में। और अक्सर मस्जिदों के अंदर 10 बजे जमात, 11 बजे जमात। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि शबे बारात के दिन मगरिब की नमाज में अल्लाह ताला आसमान पर आ जाते हैं, पहले आसमान पर।
और ऐलान होता है गुनाहों से बख्शिश का, परेशानियों को दूर करने का, बीमारियों को सेहत में बदलने का। मगरिब के साथ ऐलान, आजकल मगरिब 6:30 बजे अल्लाह तबारक व तआला आ गए, और ये कम वक्त मुसलमान 11 बजे से पहले मस्जिद को नहीं आते, ये कम वक्त मुसलमान 10 बजे से पहले मस्जिद को नहीं आते, और अकल मार खा गई लोगों की, उल्टी गंगा बहने लगी, जगने की रात है, लोग नहा धोकर आएंगे। अरे बेवकूफ, तेरे लिए अल्लाह ताला मगरिब में आ गए और तू रोजाना की 8:15-8:30 की ईशा की नमाज पढ़ने वाला, आज 11 बजे तेरे पास ईशा की जमात, घंटों के घंटों बर्बाद। और जब आएंगे नहा धोकर, वैसे भी इंसान जब सारे जिंदगी के एक्टिविटीज से फारिग होकर पानी नहाता है, नींद आती है आदमी को, और हम समझते हैं कि बशाशत आती है सेहत के अंदर। अब 11 बजे जमात है, नमाज होगी, बयान होगा मौलाना साहब का लंबा चौड़ा बयान, लोग गुजारिश करेंगे ज़रा लंबा बयान करो। अब लंबा बयान होगा, 2 बजे तक होगा, बस इंसान के छर्रे ढीले होंगे, जाकर सो जाएगा, ऐसा सोएगा कि फिर फजर की नमाज भी छूट जाएगी। इसे कहते हैं कोयले की दलाली में हाथों को काला करना। अगर ये ना करते आप बराबर वक्त पर ईशा की नमाज पढ़ लेते और जाकर सो जाते, 2-4 तस्बीहात पढ़कर फजर की नमाज पढ़ लेते। अल्लाह के नबी की हदीस है, जो आदमी ईशा की नमाज, फजर की नमाज जमात से पढ़ ले, अल्लाह उसको सारी रात इबादत करने का सवाब देंगे। ऐसा होता तो अच्छा होता, लेकिन यहाँ क्या होने लगा, यहाँ ये होने लगा कि हमने इस रात में इबादत के नाम पर ईशा की जमात में घंटों बर्बाद कर दिया हम, और फिर बयान के नाम पर। मुझे अच्छा याद है, मेरे बचपन में मदीना मस्जिद में एक साहब चंदा करने आए थे, यही रात थी, वो लोगों ने उनको, नौजवानों ने मिंबर पर बिठा दिया कि तकरीर करो। अब पता नहीं उनको शौक था होगा बोलने का, मिंबर पर बैठ गए। अब बोलना शुरू हुआ तो 3.5 घंटे के बाद तकरीर ख़त्म हुई उनकी, और वो तकरीर भी वहाँ के इमाम साहब ने बंद कराई। मैंने अपने आँखों से देखा, उस मस्जिद के नौजवानों ने उस रात इमाम साहब से झगड़ा किया कि तुमने तकरीर क्यों बंद कराई। अरे कमबख्तों, ये रात तकरीर की रात नहीं है, ये 3.5 घंटे ईरान तुरान की बातें करने के बावजूद इमाम साहब ने लोगों को इबादत के लिए तकरीर बंद करवाई, और महल्ले के नौजवान इमाम साहब से लड़ पड़े कि आपने तकरीर क्यों बंद कराई। ऐसे जाहिल जिन मस्जिदों में मुसल्लत होंगे ना, फिर वो मस्जिदें इबादतों के लिए नहीं होगी, ऐसे ही अंताक्षरी के अड्डे बनेंगी ये मस्जिदें। इसीलिए मस्जिदों को इबादत का मरकज बनाओ, तालीम और ताल्लुम का मरकज बनाओ मस्जिदों को, सीखने सिखाने का। तो ये रात इबादत की रात है, इस रात में इबादतें होनी चाहिए, और तन्हाई की इबादत। आप इज्तमाही तौर पर 1000 इबादतें कर लें, अल्लाह ताला के पास वो नहीं देखा जाएगा। आप तन्हाई के अंदर 4 तस्बीह पढ़ लें, 2 मरतबा अल्लाह के सामने हाथ उठाकर दुआ कर लें, आप कुरान मजीद की चंद आयतें पढ़ लें, इंशाअल्लाह ये आपकी तन्हाई की इबादत है, और इन इबादतों का जो वजन, वो अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक मायने रखता है। अल्लाह तबारक व ताला हम सबको शबे बारात की अहमियत समझने की तौफीक अता फरमाए, और इस रात को कदर करने की तौफीक अता फरमाए, वाहियात से बचने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।